हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा ड्राई कफ की समस्या जो होती है उसके बारे में, यानी कि सूखी खांसी जो होती है उसके बारे में। तो आप इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इसके डोज के बारे में बताने वाला हूं और कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं ताकि आपको तुरंत ही क्विक रिलीफ मिलती है इस प्रॉब्लम से। तो इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप जरूर देखें लास्ट तक। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दो प्रकार की मेडिसिन है, एक आस्थाकाइन डीएक्स सिरप और एक एजी लूप 500 की टैबलेट है। तो इनका इस्तेमाल आपको करना है। तो किस प्रकार से करना है इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। और यहाँ पे सबसे पहले हम जानेंगे कि ये जो आस्थाकाइन डीएक्स सिरप है ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है जिससे कि ये ड्राई कफ में बहुत ही जल्द काम करती है। तो यहाँ पे आप देखें तो ये जो आस्थाकाइन डीएक्स सिरप है ये लाइफ स्टार की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और बहुत ही शानदार प्रोडक्ट ये है। और इसकी अगर हम प्राइस की अगर बात करते हैं तो इसकी प्राइस लगभग 78 रुपीज़ है और ये 100 ml के पैक में आती है। इसके अंदर के मॉलिक्यूल पर अगर हम नजर डालें तो इसके अंदर 3 प्रकार के मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है। पहला है डेक्सामेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, और दूसरा है क्लोरफिनालमिन मेंटेड, और तीसरा है फिनाइल एप्रिन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करते हैं। अगर आपको ड्राई कफ की समस्या होती है, सूखी खांसी की समस्या होती है, तो वहाँ पे ये सिरप जो है बहुत ही जल्द और क्विक रिलीफ आपको दिलाता है। और दूसरी जो मेडिसिन है वो एक एंटीबायोटिक है, जो कि आप देख पा रहे होंगे, एजी लूप 500। ये जो टैबलेट है ये लुपिन की बनाई हुई बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और इसके प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो इसकी प्राइस 63 रुपीज़ के आसपास है। और इसके अंदर 1 स्ट्रिप में 3 टैबलेट होती है, यानी कि 3 टैबलेट होती है। और इसके मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर जो मॉलिक्यूल मिलाया गया है वो है एजिथ्रोमाइसिन 500। तो इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे, इसके अंदर के टैबलेट को मैं आपको पहले दिखा देना चाहता हूँ किस प्रकार की इसके अंदर टैबलेट होती है और किस प्रकार की स्ट्रिप होती है। देखिए, इस प्रकार की इसके अंदर स्ट्रिप है, जो कि 3 टैबलेट की एक स्ट्रिप है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। तो इन दोनों मेडिसिन को आपको इस्तेमाल करना है जब भी आपको इस तरह की समस्या होती है, ड्राई कफ की समस्या होती है। तो सबसे पहले मैं सिरप के बारे में आपको बताना चाहूँगा। तो ये जो सिरप है इसका इस्तेमाल अगर आप एडल्ट हैं तो इसको आपको 10 ml लेना है 3 टाइम, यानी कि सुबह में, दोपहर में और रात में। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो इसको लेने के बाद आपको आधे घंटे तक पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। 30 से 45 मिनट तक आप पानी का इस्तेमाल न करें। हो सके तो इस सिरप के लेने से पहले आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे 10 ml की बात करें तो ये जो रेड लाइन आपको दिख रही है ये 10 ml की लाइन होती है, यानी कि 1 कैप जो है आपको लेनी है पूरी, अगर आप एडल्ट हैं तो। और अगर आप 5 ईयर से एबव के चाइल्ड हैं तो आप इसको 4 से 5 ml तक ले सकते हैं। और टैबलेट की अगर हम बात करें तो इस टैबलेट को आपको रात में 1 टैबलेट लेना है, खाना खाने के 1 घंटे पहले या 1 घंटे बाद। ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको इन मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। और ये जो टैबलेट है ये एडल्ट डोज के लिए, अगर आप चाइल्ड हैं यानी कि 7-8 साल के बच्चे हैं तो आप इसका 250 mg का टैबलेट ले सकते हैं रात में 1 गोली। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको इन दोनों मेडिसिन का इस्तेमाल करना है अगर आपको ड्राई कफ की समस्या होती है तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।